दोस्तों आज हम इस वॉशिंग मशीन की पाइप से एक साउंड क्रिएट करके देखते हैं कि कैसा साउंड क्रिएट होता है। चलो दोस्तों देखते हैं हम। दोस्तों अब हम इस पाइप को घुमा के देखते हैं कैसा साउंड क्रिएट होता है। थैंक यू दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों।